जाकुला नदी के तेज बहाव में मोडम गांव के पार कई दिनों से फंसी गाय का किया गया रेस्क्यू। तला जौहर के मोडम गांव के पार पिछले कई दिनों से एक गाय गुफा में फंस गई थी, जिसको रेस्क्यू करने के लिए जाकुला नदी का तेज प्रवाह बाधा बन रहा था। बिना चारे के गाय की बिगड़ती हालत को ध्यान में रखते हुए स्थानीय ग्रामीणों व प्रशासन की संयुक्त टीम ने जाकुला नदी के तेज प्रवाह के बीच कड़ी मशक्कत के बाद साहस दिखाते हुए गाय का सफल रेस्क्यू किया। रेस्क्यू अभियान में स्थानीय दीपक चुफाल, राजस्व निरीक्षक प्रकाश जोशी, अनिल मेहता, सुरेश मेहता, दुर्गा मेहता, गोपाल मेहता, पुष्कर मेहता, रमेश मेहता, देवा मेहता, कुंदन मेहता, हरीश मेहता, भरत मेहता, देवेंद्र मेहता सहित प्रशासन व पुलिस की टीम के द्वारा सहयोग दिया गया। रंग समुदाय की जनजातीय महिलाओं ने धारचूला में किया प्रदर्शन, मणिपुर हिंसा पीड़ितों को न्याय दिलाने की मांग की। मणिपुर में जारी हिंसा के दौरान महिलाओं व स्थानीय लोगों के साथ हो रही बर्बरता के खिलाफ धारचूला में रंग जनजाति की महिलाओं में गहरा आक्रोश देखने को मिल रहा है। सोमवार को रंग महिला फोरम अध्यक्ष निहारिका गर्ब्याल के नेतृत्व में आक्रोशित महिलाओं ने पीडब्ल्यूडी गेस्ट हाउस धारचूला से तहसील मुख्यालय तक जुलूस निकालकर मणिपुर हिंसा की बर्बरतापूर्ण घटनाओं को लेकर दोषियों को फांसी की सजा देने की मांग करते हुए जमकर नारेबाजी की। तहसील मुख्यालय में महिलाओं के द्वारा हाथ में काली पट्टी बांधकर केंद्र व मणिपुर सरकार के खिलाफ जोरदार प्रदर्शन किया गया। उप जिलाधिकारी दिवेश सासनी के माध्यम से राष्ट्रपति को संबोधित ज्ञापन भेजकर मणिपुर में पीड़ितों को न्याय दिलाने व राष्ट्रपति शासन लगाने की मांग की गई। इस दौरान अध्यक्ष निहारिका गर्ब्याल, महासचिव प्रेमा कुटियाल ने कहा कि मणिपुर में महिलाओं को निवस्त कर घुमाने वो गैंगरेप के दोषियों पर सख्त कार्रवाई करते हुए फांसी की सजा देनी चाहिए। उन्होंने कहा कि दंगाइयों को रोकने में केंद्र व राज्य सरकार पूरी तरह से फेल नजर आ रही है। इस दौरान बड़ी संख्या में रंग समुदाय की जनजाति महिलाएं मौजूद रही। मणिपुर में जो महिलाओं के साथ छेड़छाड़ी और निर्वस्त्र करके उनको घुमाया जा रहा है, उसके विरोध में आज सीमांत क्षेत्र की जनजाति की महिलाएं यहाँ तहसील कार्यालय प्रांगण में हम एकत्रित होकर ये मांग करते हैं मणिपुर की सरकार से कि दोषियों को फांसी की सजा हो। और आज दो अभी दो हम यही मांग करते हैं कि आज दो अभी दो दोषियों को फांसी की सजा हो। परसों कैंडल मार्च भी किया था और जो मणिपुर में जो कृत्य घटा है, जो घटना रहित कृत्य घटा है, उसके उसमें जो है हम लोग यहाँ पर सब एकत्रित हुए हैं और हम लोग जो है सरकार से ये कहते हैं कि उन दोषियों को फांसी देना चाहिए और फांसी मिले और जिन्होंने उनका साथ दिया उनको कठोर से कठोर सजा मिलनी चाहिए। कालिका में एनएच चौड़ीकरण से खतरे की जद में आया आवासीय भवन, स्थानीय लोगों ने जताई नाराजगी। स्थानीय सामाजिक कार्यकर्ता ललित थापा ने धारचूला में एनएच चौड़ीकरण का कार्य कर रही कार्यदायी कंपनी के खिलाफ नाराजगी जताते हुए सड़क चौड़ीकरण के लिए रविवार को हुई ब्लास्टिंग के बाद कालिका में एक आवासीय भवन खतरे की जद में आने की बात कहते हुए अनदेखी का आरोप लगाते हुए एफआईआर दर्ज करने की चेतावनी दी है। वहीं उप जिलाधिकारी दिवेश सासनी ने कहा कि खतरे की जद में आ रहे सभी परिवारों को हर संभव राहत दी जाएगी। कंपनी को हार्ड रॉक वाले एरियाज में जियोलॉजिकल रिपोर्ट्स के बाद ही कंट्रोल ब्लास्टिंग की परमिशन दी थी। तो अभी कुछ प्रकरण आए हैं कि कुछ घर गोटी हो गया है, कुछ खेत काले का, कुछ ऐसे इश्यूज और हैं जहाँ पे उनकी ब्लास्टिंग की वजह से या आप बोलेंगे कि रेनफॉल की वजह से लैंडस्लाइड्स ट्रिगर हो चुकी है। तो हमारी अभी बीआरओ से भी बातचीत चल रही है, कर्नल सर से भी बात हो रही है। तो सर ने भी यही आश्वासन दिया कि जहाँ भी प्रोटेक्टिव मेजर्स करने होंगे तुरंत किए जाएंगे। और तो एनएच और गरीब वालों से इतनी नाराजगी है, ये जनवरी में रोड कटिंग का काम शुरू हुआ था, तब से ये बेचारा लगा है दीवार लगवा दो, दीवार लगवा दो। वैसे भी 2013 आपदा पीड़ित है, बड़ी मुश्किल से वहाँ पे अपना ठिया रैन बसेरा बनाया है। अब कंडीशन ये है कि कल रात ब्लास्टिंग की वजह से जो इनके आगे का एक बड़ा पत्थर था, बोल्डर था, जिस पर मकान पूरा टिका था, वो पूरा नीचे रोड में गिर गया है। अब पूरा मकान खतरे की जद में, अब वहाँ पर रहने लायक नहीं है। शासन प्रशासन, इसमें शासन प्रशासन की पूरी गलती है। हमने एसडीएम साहब के माध्यम से, इन्होंने जनवरी से लगे हैं दीवार लगवा दो, दीवार लगवा दो, लेकिन लगा नहीं रहे, कोई सुन नहीं रहा है। अब एनएच वालों का कहना है कि भाई एनएच वालों के पास जाओ, गरीब वाले मना कर रहे, कहते गरीब वालों के पास जाओ, बोला एनएच वाले नहीं लगा रहे। अब ये पीड़ित परिवार जाएगा कहाँ? अब विडम्बना यह है कि 4 गाय है इनके पास, लैट्रिन पिट चला गया है, करीबन 1 मीटर की दूरी में इनका मकान बच गया है, 1 मीटर से भी कम बच गया मकान जाना। अब 2000 वैसे भी आपदा पीड़ित है बेचारा, अब ये जाएगा कहाँ, किसके पास जाएगा? ऐसे में आप लोग क्या करना चाह रहे हैं आगे? इसमें ये चाह रहे हैं कि एनएच के तहत मुआवजा दिलाए, एक तो एनएच के तहत मुआवजा दिला दिया जाए, दूसरा इनको कहीं पे पुनर्वास किया जाए।
और गिरीप और NHK के खिलाफ हम पीड़ित परिवार FIR करने के लिए थाने में जाने वाले हैं और जो भी होगा फिर आगे शासन प्रशासन की जिम्मेदारी रहेगी। आज यूथ कांग्रेस के द्वारा तहसील मुख्यालय मुनस्यारी पहुंचकर उप जिलाधिकारी जी के माध्यम से जिलाधिकारी महोदय पिथौरागढ़ और कुमाऊं आयुक्त महोदय नैनीताल को ज्ञापन प्रस्तुत किया गया कि कई महीनों से चल रही लंपी वायरस से आज विकासखंड मुनस्यारी के तमाम गांव में सीमांत क्षेत्रों में जो गरीब किसान गाय भैंस पालकर अपना कृषि कार्य कर अपना परिवार का भरण पोषण करते थे, आज उन्हें अपना परिवार का भरण पोषण करना मुश्किल हो गया है। हजारों की संख्या में गाय भैंस बैल मर गए हैं। इसीलिए आज यूथ कांग्रेस के द्वारा ज्ञापन प्रस्तुत किया गया शासन प्रशासन से कि तमाम गांव में चिकित्सक टीम भेजकर जो बीमार गाय बैल है उन्हें इंजेक्शन लगाया जाए और दवाई दिया जाए ताकि वो बीमार गाय बैल बच सके और गरीब परिवारों को राहत मिल सके। को एक इन्फॉर्मेशन आई थी अराउंड 10 o'clock हमें कि एक गाड़ी मलबे की चपेट में आ चुकी है जिसमें 4 लोग सवार थे और एक व्यक्ति अपने आप को बचा कर ले आ चुका था सेफ एरिया पे। तो हमने उसी वक्त उनकी न्यूज़ पे एक्ट करते हुए हमारी NDRF, SSB, CISF सभी टीम जो भी आसपास है सभी को एक्टिव कर दिया था। परंतु बाद में जब वो व्यक्ति होश में आया तो उसी ने हमें बताया कि इन्फॉर्मेशन गलत है, सिर्फ एक ही व्यक्ति गाड़ी में सवार था और गाड़ी भी फिलहाल आज सुबह की वीडियोज़ में हम देख रहे हैं सेफ है और आज की डेट में अभी हमारी NDRF की टीम उस व्यक्ति को वहाँ से लेके आने के लिए प्रयास कर रही है। लैंडस्लाइड्स काफ़ी आई थी तो उसमें थोड़ा समय लग रहा है, परंतु हमारी टीम यही सुनिश्चित करेगी कि उसे सेफ यहाँ ले आया है और उसे फर्स्ट एड और मेडिकल ट्रीटमेंट दे दी जाए। बट मेरी यही रिक्वेस्ट है सभी आम जनता से जिनके पास भी ग्रुप्स में ये लोग पार्टिसिपेट करते हैं जिसमें रहते हैं, मैसेजेस को बिना वेरीफाई किए और स्पेशली शासन प्रशासन से बिना वेरीफाई किए ना फॉरवर्ड कराएं, बिकॉज वो अननेसेसरी पैनिक क्रिएट करता है, वो अननेसेसरी प्रेशर क्रिएट करता है जिसके वक्त हमारी जजमेंट भी क्लाउड हो सकती है और कोई भी दुर्घटना घट सकती है। हमारे NDRF, SSB और सभी टीम्स यहाँ आर्मी की टीम्स यहाँ पे कोई भी अगर कोई कलामिटी आती है उसके ऊपर क्विक रिस्पॉन्स देने के लिए रेडी है। कल भी हम लोग 12 बजे ही सारी टीम्स यहाँ पे रेडी थी, सब मूवमेंट के लिए सब रेडी थे। परंतु मेरी यही रिक्वेस्ट रहेगी कि पहले फैक्ट चेकिंग करें, अननेसेसरी मैसेजेस को आप लोग ना करें। अननेसेसरी मैसेजेस से बहुत इश्यूज क्रिएट होते हैं, तो हमारी यही रिक्वेस्ट रहेगी। और अगर ऐसी इश्यूज अगर आते रहे तो हमें कुछ एक्शन लेना पड़ेगा और उस एक्शन से हम कानूनी कार्रवाई करेंगे जो भी ऐसी न्यूज़ मिस इन्फॉर्मेशन को प्रमोट करते हैं। घंटों के बाद हुआ घायल का 2 बाट से रेस्क्यू, परिजनों ने जताई नाराजगी। धारचूला तवाघाट राष्ट्रीय राजमार्ग के अंतर्गत रविवार को रात लगभग 7:30 बजे बूंदी से वाहन से धारचूला लौट रहे 49 वर्षीय पिथौरागढ़ निवासी कैलाश सिंह खिमाल 2 बाट के पास भूस्खलन से मार्ग के बंद होने के कारण वाहन से उतरकर पैदल मार्ग चलते हुए बंद सड़क मार्ग की स्थिति देख रहे थे। तभी अचानक पहाड़ी से भूस्खलन शुरू हो गया, जिसकी चपेट में आने से तथा आनन फानन में भागने की कोशिश करते हुए गिरने से उन्हें गंभीर चोटें आ गई। सूचना पर प्रशासन के द्वारा रात ही रेस्क्यू टीम भेजी गई थी, लेकिन टीवी टावर के पास भी भूस्खलन जारी होने से टीम नहीं पहुंच पाई। सोमवार को कई घंटों के बाद शाम 4:30 बजे NDRF व पुलिस प्रशासन की रेस्क्यू टीम के द्वारा घायल को CHC धारचूला पहुंचाया गया, जहां चिकित्सकों के द्वारा प्राथमिक उपचार के बाद घायल को हायर सेंटर के लिए रेफर कर दिया गया। इस दौरान घायल के परिजनों के द्वारा रेस्क्यू में हुई देरी को लेकर नाराजगी जताई गई है। ये नहीं देख रहे हैं कि वहाँ सुबह से शाम तो शाम हो गई है और 24 घंटे हो गए इस केस को। कल 7:30 बजे का 7:30 बजे की बात है और अभी आगे और यहाँ जो पेशेंट है उसके यहाँ सेल्स भी डेड हो गया और टाँके भी नहीं लग रहे उसमें। वो कह रहे 24 घंटे के बाद से ये इसमें टाँके नहीं लगेंगे। धारचूला लिपुलेख राष्ट्रीय राजमार्ग 24 घंटे से अधिक समय से 2 बाट के पास बंद, लोग परेशान। धारचूला लिपुलेख राष्ट्रीय राजमार्ग पिछले 24 घंटों से अधिक समय से 2 बाट के पास बंद होने से दर्जनों गांव का संपर्क मुख्यालय से कट गया है, जिसके चलते लोगों की मुश्किलें बढ़ी हुई हैं। ग्रामीणों को आपातकालीन सेवाओं के साथ ही रोजमर्रा की जरूरतों को पूरा करने के लिए परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। हिलवेज कंस्ट्रक्शन कंपनी के PRO त्रिलोक सिंह दानू ने बताया कि मार्ग खोलने में रुक कर हो रहा भूस्खलन मुश्किलें खड़ी कर रहा है। बंद सड़क के अधिकतर हिस्से में मार्ग को खोलने का कार्य पूरा हो चुका है। मार्ग के कुछ हिस्सों पर पड़े बोल्डर मंगलवार को हटाकर यातायात सुचारू कर दिया जाएगा।